अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं आपका दोस्त होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद यूनुस अली यूमी क्लिनिक की जानिब से आज एक नए मौजू पर बात करने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज का हमारा उन्वान है ड्राई कफ। दोस्तों, अभी सीज़न शुरू हो गया है। ये विंटर सीज़न के साथ ही ड्राई कफ का आगाज़ हो जाता है। तो आज हम बात करेंगे ड्राई कफ पे। सर्दियों में यानी विंटर सीज़न में खुश्क खांसी, सूखी खांसी का मसला ज़्यादा होता है। ये मसला ज़्यादातर जब बैक्टीरिया और वायरस हमारे जिस्म में दाखिल हो जाते हैं और जिनसे इन्फेक्शन हो जाती है और इन्फेक्शन की वजह से खांसी शुरू हो जाती है। अगर फेफड़ों में या ट्रेकिया में कफ बनता है तो इस कफ को निकलना है। हमें निकालने के लिए खांसी आती है, करनी पड़ती है। एक रिफ्लेक्स एक्शन होता है और इससे हमारा कफ निकलता है, यानी बलगम खारिज होती है। दोस्तों, एंटीबायोटिक अद्वियात के इस्तेमाल से कफ खुश्क हो जाती है, लेकिन खुश्क तो हो जाती है लेकिन वो गले के अंदर या फेफड़ों के अंदर मौजूद होती है। उसको निकालने के लिए हमें खांसी आती है और वो भी खुश्क होती है, निकलता कुछ नहीं, बलगम खारिज नहीं होती। कुछ ऐसी बीमारियां जिनकी वजह से खुश्क खांसी होती है, मसलन क्रॉनिक कफ सिंड्रोम और एलर्जी की वजह से खांसी आती है बाद लोगों को। आज मैं इनके बारे में कुछ अद्वियात बताने जा रहा हूँ, एक कम्बिनेशन बताने जा रहा हूँ जो कि खुश्क खांसी को बहुत ही बेहतर तरीके से ठीक कर देता है। तो दोस्तों, आपने करना क्या है, आपने जाना है मार्केट यानी होम्योपैथिक स्टोर पे। वहाँ से पहले एक 100 ml की खाली बोतल ले लें और उसमें ये 3 किस्म की मेडिसिन बराबर बराबर मकदार में डाल दें। तो दोस्तों, पहली दवा है काली मिर्च, 30 पोटेंसी में लेनी है। दोस्तों अगर आपको खांसी ज़्यादा है, जब आप लेट जाएं तो खांसी आए, इतनी ज़्यादा खुश्क खांसी आए कि आप रात को सो ना सकें, तो ये काली मिर्च बहुत ही बेहतरीन दवाई है ऐसी अलामात के लिए। दोस्तों, आज की हमारी दूसरी मेडिसिन है हायोसेमस, 30 पोटेंसी में लेनी है। ये सूखी खांसी के लिए बहुत ही मुफीद दवा है। अगर आपको ऐसा लगे कि गले में कुछ फंसा हुआ है, चिपका हुआ है, ऐसा लगे कि कफ निकलने वाली है लेकिन खांसी करते करते आपकी छाती दर्द करने लगे लेकिन कफ ना निकले, तो ऐसी पोजीशन में हायोसेमस बहुत ही मुफीद दवा है। और खांसते खांसते आपको 2 मिनट, 4 मिनट और 6 मिनट लग सकते हैं लेकिन बलगम नहीं निकलती। तो ऐसी कंडीशन के लिए हायोसेमस 30 पोटेंसी में बहुत ही मुफीद दवा है। दोस्तों, तीसरे नंबर जो दवा मैं बताने जा रहा हूँ वो है रोमेक्स, 30 पोटेंसी में। दोस्तों, जब आपको ठंडी हवा लगती है और ठंडी हवा लगने की वजह से खुश्क खांसी आती है तो ये दवा बहुत मुफीद है। अब दोस्तों, आपने करना क्या है, ये तीनों मेडिसिन उस खाली बोतल में बराबर मिकदार में मिला लें और अच्छी तरह हिला के घर में रख लें और उस पर लिख लें ड्राई कफ। ये हमारा ड्राई कफ कम्बिनेशन तैयार है। दोस्तों, अब मैं बताऊंगा आपको कैसे लेना है। तो लेने का तरीका दोस्तों ये है कि 2 कतरे सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम। अगर ज़्यादा खांसी आ रही है तो हर 2 घंटे बाद 2 कतरे ले लें। दोस्तों, जैसे ही देखें कुछ अफाका है तो इसी की डोज में वक्फा कर दें, यानी दिन में 3 से 4 दफ़ा कर दें 2-2 कतरे। अब दोस्तों, बच्चों को 2 कतरे नहीं देने बल्कि 1-1 कतरा देना है। इसी तरह 2-2 घंटे वक्फे के बाद जैसे ही खांसी में कुछ अफाका हो, खुश्क खांसी में, तो ये दवा इसमें वक्फा ज़्यादा कर दें। इस कम्बिनेशन में बच्चों को 1-1 कतरा देना है दोस्तों। और इसके अलावा एक दफ़ा और मैं बताने जा रहा हूँ ड्रोसरा, जिसका नाम है 200 पोटेंसी में। वो ओपिंग कफ के लिए बहुत ही मुफीद है। ओपिंग कफ भी दोस्तों ऐसी ही होती है, उसमें बलगम कम निकलती है और खांसी बहुत ज़्यादा आती है। तो उसके लिए ड्रोसरा 200 पोटेंसी में सिर्फ सुबह के टाइम पे 2 कतरे ले लिया करें, बहुत ही मुफीद साबित होंगे आपके लिए। और दोस्तों, एक ड्राई कफ सिरप आता है अल्फ़ा कफ के नाम से, ड्राई कफ के लिए। तो ये भी आप दिन में 3 दफ़ा ले सकते हैं। ये भी ड्राई कफ के लिए बहुत ही मुफीद
है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज का ये हमारा जो कॉम्बिनेशन हमने बनाया है आप इस पे अमल करेंगे और इंशाल्लाह खुश खांसी से, ड्राई कफ से इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। तो ये कॉम्बिनेशन दोस्तों घर में रखें। बच्चों को भी मसला होता है, बड़ों को भी मसला होता है, जिसको भी तकलीफ़ हो आप ये आराम से दे सकते हैं। दोस्तों, ये होम्योपैथिक मेडिसिन है, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, आप बिला झिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसे आपकी खांसी ठीक हो आप दवाई लेना छोड़ दें, बल्कि थोड़ा इसमें वक्फा ज़्यादा कर दें। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर आज की मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दें और सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें दोस्तों को, ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। आपका दोस्त होमियो डॉक्टर मोहम्मद यूनुस। वस्सलाम।